चैनल को सब्सक्राइब करें और नए पोस्ट पाने के लिए बेल आइकन दबाएं। बटुक भैरव चालीसा का पाठ नित्य सुनने के फायदे इस प्रकार हैं। व्यक्ति को बल, बुद्धि, विद्या, आयु, यश और धन धान्य की प्राप्ति होती है। जीवन में आने वाली सांसारिक बाधाएं दूर होती हैं। अकाल मृत्यु से बचाव होता है, सुरक्षा मिलती है, सुखपूर्वक वैभव युक्त जीवन मिलता है, शनि का प्रकोप शांत होता है। आइए सुनते हैं बटुक भैरव चालीसा। जय जय श्री काली के लाला, रहो दास पर सदा दयाला। भैरव भीषण भीम कपाली, क्रोधवंत लोचन में लाली। कर त्रिशूल है कठिन कराला, गल में प्रभु मुंडन की माला। कृष्ण रूप तन वर्ण विशाला, पीकर मद रहता मत वाला। रुद्र बटुक भक्तन के संगी, प्रेतनाथ भूतेश भुजंगी। त्रैलतेश है नाम तुम्हारा, चक्रतुंड अमरेश पियारा। शेखर चंद्र कपाल बिराजे, स्वान सवारी पे प्रभु गाजे। शिव नकुलेश चंड हो स्वामी, बैजनाथ प्रभु नमो नमामि। अश्वनाथ क्रोधेश बखाने, भैरव काल जगत ने जाने। गायत्री कहे निमिष दिगंबर, जगन्नाथ उन्नत आडंबर। क्षेत्रपाल दस पाण कहाए, मंजुल उमानंद कहलाए। चक्रनाथ भक्तन हितकारी, कहे त्र्यंबक सब नर नारी। संहारक सुनंद तव नामा, करहूँ भक्त के पूर्ण कामा। नाथ पिशाचन के हो प्यारे, संकट मेटहूँ सकल हमारे। कृत्याऊँ सुंदर आनंदा, भक्त जनन के काटहूँ फंदा। कारण लंब आप भय भंजन, नमो नाथ जय जनमन रंजन। हो तुम देव त्रिलोचन नाथा, भक्त चरण में नावत माथा। त्वम अशतांग रुद्र के लाला, महाकाल कालों के काला। ताप विमोचन अरिदल नासा, भाल चंद्रमा करहि प्रकाशा। श्वेत काल अरु लाल शरीरा, मस्तक मुकुट शीश पर चीरा। काली के लाला बलधारी, कहाँ तक शोभा कहूँ तुम्हारी। शंकर के अवतार कृपाला, रहो चकाचक पी मद प्याला। काशी के कुतुबाल कहावो, बटुकनाथ चेतक दिखलावो। रवि के दिन जन भोग लगावे, धूप दीप नैवेद्य चढ़ावे। दर्शन करके भक्त सिहावे, दारूड़ा की धार पिलावे। मठ में सुंदर लटकत झावा, सिद्ध कार्य कर भैरो बाबा। नाथ आपका यश नहीं थोड़ा, कर में सुबह सुशोभित कोड़ा। कटि घुंघरा सुरीले बाजत, कंचनमय सिंहासन राजत। नर नारी सब तुमको ध्यावहीं, मन वांछित इच्छा फल पावहीं। भोपा है आपके पुजारी, करे आरती सेवा भारी। भैरव भात आपका गाऊं, बार बार पद शीश नवाऊं। आप ही वारे छीजन धाये, एला दीने रुदन मचाए। बहन त्यागी भाई कहाँ जावे, तो बिन को मोही भात पिन्हावे। रोए बटुक नाथ करुणा कर, गए हिवारे मैं तुम जाकर। दुखित भई ऐलादी बाला, तब हर का सिंहासन हाला। समय ब्याह का जिस दिन आया, प्रभु ने तुमको तुरत पठाया। विष्णु कहीं मत विलंब लगाओ, 3 दिवस को भैरव जाओ। दल पठान संग लेकर आया, एलादी को भात पिन्हाया। पूरन आस बहन की कीन्ही, सुर्ख चुंदरी सिरधर दीनी। भात भेरा लौटे गुणग्रामी, नमो नमामि अंतर्यामी। जय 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 बटुक भैरव, स्वामी संकट टार। कृपा दास पर कीजिए, शंकर के अवतार। जो यह चालीसा पढ़े, प्रेम सहित 7 बार। उस घर सर्वानंद हो, वैभव बढ़े अपार। इति श्री बटुक भैरव चालीसा। चैनल को सब्सक्राइब करें और नए पोस्ट पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।